सुकेत कस्बे में बिहार से 12 दिन पूर्व आए हाफिज के खांसी जुकाम होने पर उसको डॉक्टर ने देखा था, परंतु आज उसको सांस लेने में तकलीफ हुई तो डॉक्टरों की टीम सकते में आ गई। उसको तुरंत अस्पताल लाया गया, जहां से उसको सस्पेक्टेड मानते हुए कोटा अस्पताल के लिए रेफर कर दिया गया है। मौके पर ब्लॉक चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर रईस खान सहित स्टाफ मौजूद रहा। मौके पे जाकर आसपास के 50 घर को भी चेक किया गया। सुकेत से साजिद खान की रिपोर्ट, स्वराज न्यूज।